सभी भाइयों को नमस्कार, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल सनसनीवाल डेयरी फार्म पे। आज की वीडियो हम लेके आ रहे हैं किसान डेयरी फार्म करनाल से। मंजूरा जो है गांव का नाम है भाई का, और किसान डेयरी फार्म की बहुत सारी वीडियो हम पहले भी बना चुके हैं। आज भी खचाखच भरा हुआ भाई का फार्म, एक फार्म जो पहले हम कवर करते थे उससे दूसरे फार्म पे आज हैं, और उस फार्म पे भी मैं देख के आया हूँ। भाई के पास लगभग 10-12 भैंसें खड़ी हैं बिक्री वाली, और यहाँ भी मेरे ख्याल से 10-12-15 भैंसें जरूर खड़ी हैं। पूछेंगे डिटेल से। एक बात और बताना चाहूँगा, ये वीडियो हम लेके आ रहे हैं मंजूरा गांव से, करनाल से, और किसान डेयरी फार्म के यहाँ जितनी बार भी हम वीडियो बनाने आए हैं, चाहे ऑफ सीजन भी क्यों न रहा हो, 20 भैंसों से कम बिक्री वाली कभी भी नहीं मिली। ये बहुत बड़ी बात है। 20 भैंसें एक ही जगह एक ही खुट्टे पे मिलना बहुत बड़ी बात है। भाई साहब से बात करेंगे, पूछेंगे। नमस्कार भाई साहब। नमस्कार भाई साहब। सुरेंद्र भाई आपका यहाँ पहुँचने में स्वागत है आपका। भाई जी ये बताइए कि कितनी भैंसें फिलहाल उस फार्म पे और इस फार्म पे टोटल खड़ी हैं बिक्री वाली? टोटल भाई साहब 35 खड़ी है इस टाइम अपने पे। 35 बिक्री वाली खड़ी है इस टाइम खड़ी है मौके पे। ठीक है, तो भाई जी ये अभी बिकी हुई है या सब बिक्री के लिए उपलब्ध है? 3-4 भैंसें बिक्री बस जी। अच्छा, बाकी उपलब्ध है सारी जी। तो अभी लॉकडाउन वगैरह तो लगभग खुल ही गया है, तो बाहर भी भेजने लगे होंगे पशु? हाँ चल रहा है जी। अच्छा, 15-20 दिन से काम खुल गया है। अच्छा, कोई भी भाई अगर बाहर का भी लेना चाहे तो ऑर्डर आपको कर सकता है या आके लेके जा सकता है? कैसे मर्जी कर सकता है, जिसको संतुष्टि होनी चाहिए उसकी। बिल्कुल। 2 टाइम दूध वीडियो कॉल पे दिखा दिया जाएगा, या खुद आ जाए तो बहुत बड़ी बात है। आ जाए तो बहुत अच्छी बात है जी। बिल्कुल बिल्कुल। तो किधर से दिखाना शुरू करेंगे जी? यहाँ से करते हैं 1 नंबर से जी। खोलो भाई 1 नंबर वाली। तो भाई जी ये भी बताना कि जैसे कि अपने पास किस किस रेट की भैंसें मिलती हैं? भाई साहब आपको जो भैंसें दिखाएंगे ना आज, हाँ, उनमें 2-3 भैंसें थोड़ा लाख से बाहर की हैं। हाँ हाँ। बाकी सारी 90-95 के रेंज में है। अच्छा, और अच्छे दूध की है। शुरुआती रेट क्या है? शुरुआती रेट जी अपने पास 85,000 रुपये है। 85,000 से लेके 1,30,000 तक। 1,30,000 तक। 30,000 तक, ठीक है। तो ये देखिए बहुत भारी भरकम भैंस पहले नंबर पे खोल के दिखा रहे हैं भाई साहब। भाई साहब ये कितने दिन की ब्याई है, डिटेल से जानकारी दीजिए। भाई साहब आज तीसरा ही दिन है। हाँ हाँ। खीस से खाली कर दिया है। अच्छा, कोई एक टाइम दूध निकाला हो तो कितना दूध दिया है? अभी तो यही होगा जी, 11-12 किलो दूध होगा। 11-12 किलो दूध खीस से खाली करके भैंस शुरू हुई है। क्या कीमत रखी है जी इसकी? इसके 1,30,000 रुपये है जी। 1,30,000 रुपये देने का रेट है, फिक्स प्राइस है आज। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया शानदार भैंस ले आओ भाई, और 1,30,000 रुपये कीमत रखी है। कौन से ब्यात की बताई भाई जी? तीसरी बार की है भाई साहब। तीसरी बार की? हाँ तीसरी बार की। बहुत भारी है, 2 भैंसों के बराबर वजन है भैंस का, और दूध बेचने के हिसाब की बहुत ही बढ़िया, बच्चे पालने के हिसाब की, ब्रीडिंग के लिए भी आप इस भैंस को यूज कर सकते हैं। भाई ने कीमत बताई 1,30,000 रुपये, जो आज की डेट में बहुत ही जायज़ और रीजनेबल लग रही है। ये वाली बताओ जी, 2 नंबर वाली। इसमें अभी मौके पे 16 लीटर दूध तैयार है भाई साहब। हाँ 15 दिन की ब्याई हो रही। 15 दिन की ब्याई में 16 लीटर दूध है। 16 लीटर तैयार है। ये कितने की बेचनी है जी? 1,10,000 है। 1,10,000 रुपये की। तो ये देखिए 1,10,000 रुपये कीमत बताई भाई साहब ने। और दूसरे ब्यात की है भाई? दूसरी बार की है जी। दूसरी बार की। ले आओ। बहुत ही बढ़िया। एक सींग टूटा हुआ है, इस कारण से कीमत कम है, नहीं तो अगर दोनों सींग बराबर हों तो लगभग जो है 1,30,000 रुपये की ही जोटी हो ये। लेकिन कोई भी फॉल्ट अगर किसी पशु में हो जाता है तो उसकी कीमत कम हो जाती है। इससे आगे वाली 3 नंबर वाली? कोई भी भाई 2 टाइम अपना 16 लीटर चेक कर सकता है भाई साहब। 16 लीटर। हाँ 1,10 फिक्स प्राइस है या कुछ ऊपर नीचे? फिक्स है भाई साहब, जो रेट बताऊंगा फिक्स बताऊंगा। अच्छा, कोई कम ज्यादा नहीं है? 1,500 की कोई बात नहीं है। हाँ। बाकी बिल्कुल जायज बताऊंगा, जो रेट बताऊंगा जी। ठीक बात है जी। और 16 लीटर की इतनी भारी जोटी मिलेगी भी नहीं 1,10 में कहीं। हाँ जी। बिल्कुल सही बात है। 2 टाइम दूध दिखाने के बाद उससे आगे तो और भगवान का नाम ही है। ये बताओ जी। ये कच्ची ब्याई है जी, आज 4-5वां दिन ब्याई ना। अच्छा। हाँ 13 लीटर दूध है। 4-5 दिन की ब्याई में 13 लीटर दूध है। इसकी क्या कीमत रखी है? इसके भी 1,10,000 रुपये बस। 1,10 ले आओ भाई। इसकी कीमत भी 1,10,000 रुपये रखी है, बहुत ही रीजनेबल। पता नहीं भाई साहब कहाँ से ढूंढ के लेके आते हैं इतनी साफ़ सुथरी और बिल्कुल जायज़ रेटों की भैंसें। कोई भी भाई अगर ये समझता हो कि मैं जायज़ रेट की बात कर रहा हूँ तो वो सही नहीं है। तो कोई भी भाई आके हरियाणा में घूम फिर के 2-4-5 गाँव में घूम फिर के देख सकता है, तब उनको आइडिया हो जाएगा रेट का। आगे वाली बताओ जी।
भाई साहब मौके पे 12 लीटर दूध तैयार है। हाँ हाँ। रेट 95,000 रुपये है। 95,000 रुपये कीमत रखी है। 12 लीटर दूध तैयार है। कितने दिन की ब्याई हुई है? ब्याई होगी जी 7-8 दिन की जी। 7-8 दिन की। और दूध तो फिर बढ़ाएगी भाई जी थोड़ा बहुत? 13-14 बड़े आराम से निकाल लेगी। और कौन से लैक्टेशन की होगी, कौन से ब्यात की होगी? भाई साहब वह सेकंड की कह रहे, थर्ड की भी हो सकती है। थर्ड की भी हो सकती है। हाँ। सींग देखिए दोनों ऊपर नीचे की तरफ हैं और साफ़ सुथरी भैंस। रेट भाई साहब ने बताया, दूध भी बताया और साफ़ सुथरी भैंसें हैं सारी की सारी, बहुत ही बढ़िया। ये आगे वाली जी? भाई साहब इसमें अभी मौके पे 13 लीटर दूध तैयार है। हाँ हाँ। रेट बिल्कुल फिक्स 92,000 रुपये जिसका। 92,000 रुपये 13 लीटर दूध मौके पे तैयार है। ले आओ भाई। 13 लीटर दूध की भैंस। और कितने दिन की ब्याई हुई है भाई जी? ब्याई होगी जी 10-12 दिन की जी। 10-12 दिन की ब्याई, तो ये भी बढ़ा सकती है 1-2 किलो दूध? हाँ जी हाँ जी। वैसे तो अपने पीक भी है जी। अच्छा। बाकी 1 आधा लीटर बढ़ा दे कह नहीं सकते जी। अच्छा अच्छा। हाँ बाकी 13 लीटर मौके पे तैयार है जी। अच्छा, इसकी क्या बताई कीमत? इसके 92,000 रुपये। 92,000। ये देखिए फुल वजनदार भैंस है। 92,000 में 13 लीटर दूध तैयार। और सेवा अगर हो, मैं एक बात बताना चाहूँगा, ये जो डेयरी वाले भाई हैं, बहुत सारे भाई डरते हैं कि डेयरी वालों के यहाँ ज़्यादा दूध देते हैं पशु, लेकिन इतने ज़्यादा पशुओं में जो है केयर नहीं हो पाती है। और ज़्यादा केयर एक एक दो जो किसान भाइयों के घर जो पशु खड़ा रहता है उन्हीं की मैं कहूँगा ज़्यादा केयर हो पाती है। इतने पशुओं को तो हरा चारा कह लें, दाना कह लें, हिसाब का ही मिलता है। ये वाली बताओ जी। भाई साहब आज 5वां दिन ब्याई ना है। हाँ हाँ। 12 लीटर दूध तैयार है। हाँ हाँ। 15-16 लीटर दूध निकाल देगी जी भैंस। अच्छा, 5 दिन की ब्याई, 12 लीटर दूध। हाँ बिल्कुल कच्ची ब्याई है। हाँ। पिछली बार की अपनी देखी हुई है। 13-14 लीटर पिछली बार में निकाला है, तीसरी बार बच्चा दिया है। 15-16 लीटर बड़े आराम से निकाल देगी जी। ठीक है जी। इसकी क्या कीमत रखी है? इसके 1,10,000 रुपये जी। 1,10,000 रुपये इसकी भी कीमत रखी है। देखिए थोड़ा सा जो है भाई साहब के यहाँ इस फार्म पे भीड़ भाड़ का सिस्टम आप देख पा रहे होंगे, और वहाँ जो दूसरा फार्म है वहाँ पे बिल्कुल खुली खुली जगह है। ये देखिए बहुत ही साफ़ सुथरी भैंस है भाई साहब ने बताया। और मैं बताने देखने वाले भाइयों को बताना चाहूँगा, लगभग 2:10-15 हुए हैं और 2:10-15 पे ये वीडियो शूट कर रहे हैं। तो दूध निकालने का जो टाइम है वो भी अभी टाइम पड़ा है दूध निकलने का। ले आओ भाई। ये वाली बताओ जी। भाई साहब इसके नीचे 12 लीटर मौके पे दूध तैयार है। ठीक है। और 90,000 रुपये रेट है जिसका। 12 लीटर दूध तैयार, 90,000 रुपये। इधर ही रखो। 90,000 रुपये कीमत है 12 लीटर दूध की जोटी की। ये देखिए बहुत ही बढ़िया। मैं एक बार भाई साहब दोबारा फिर कह रहा हूँ, रेट बिल्कुल जायज मांग रहा। बहुत से भाई फिर आ गए हैं 70 ले लो, 75 ले लो, 80 ले लो। हाँ हाँ। रेट जो बताया बिल्कुल पक्का बताया जी। फिक्स प्राइस है। हाँ जी। जैसा कि आपने शुरू में कहा कि कोई 1,500 कम करवाना चाहे तो दूसरी बात है, लेकिन अगर 3-4 हज़ार का भी डिफरेंस मानता है तो वो ना समझे भाई। क्यों? सही बात है जी। तो ये माथे में फूल वाली भाई जी फर्स्ट टाइम की जोटी है जी, पहले ब्यात की। हाँ 11 लीटर मौके पे दूध तैयार है। ठीक है। 4-5वां दिन भी आई ना आज। 4-5 दिन की ब्याई, 11 लीटर दूध तैयार, पहले ब्यात की। बहुत बढ़िया जी। क्या कीमत रखी है? इसके 1,00,000 रुपये जी। 1,00,000 रुपये। दोनों साइड है ये सफ़ेद निशान अड्डर दोनों पे? साइड है जी। ठीक है। एक साइड वाली को तो बिलाई बोलते हैं हमारी साइड, तो आपके इधर क्या बोलते हैं? चांदनी। अच्छा। चांदनी। ठीक है। दोनों साइड है और बढ़िया। अगर पहले ब्यात की कटड़ी 10, 11, 12 लीटर दूध दे देती है तो उसको बहुत बढ़िया ही समझा जाएगा। 12 लीटर बड़े आराम से निकाल लेगी। बिल्कुल मौके पे है। बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया। फिर कहूँगा दूध जो है अभी टाइम बाकी है, शाम के टाइम हम ये वीडियो नहीं बना रहे हैं। कितने बजे दूध निकला है जी सुबह? भाई साहब 5 बजे सवेरे स्टार्ट करते हैं, शाम को 5 बजे, दोनों टाइम 5 बजे। ठीक है। ये वाली बताओ। ये भी फर्स्ट टाइम किया भाई साहब। हाँ हाँ। मौके पे 12 लीटर दूध तैयार है। ठीक है। हाँ इसके भी 1,00,000 रुपये है जी। 1,00,000 रुपये 12 लीटर दूध मौके पे तैयार। हाँ जी हाँ जी। कितने दिन की ब्याई हुई है? ब्याई हुई जी 15 दिन की, नीचे कटिया है 15 दिन की। तो 15 दिन की ब्याई देखिए, बिल्कुल छोटा सींग और साफ़ सुथरी कटड़ी है। ऑर्डर की क्वालिटी देखिए, थन बहुत अच्छा है। जो दूसरी जोटी है उससे कुछ ना कुछ हम बेहतर कहेंगे। मोटे जो हैं, मोटे मोटे थन हैं और मुट्ठी के आकार का जो थन होता है जिसमें मुट्ठी में फिट हो जाए उसी को ज़्यादा बढ़िया माना जाता है। इससे आगे वाली ले आओ भाई, बताओ इसके बारे में। कौन से ब्यात की है? भाई साहब तीसरे बार की है। हाँ हाँ। दूध इसमें 14-15 लीटर जी।
अच्छा, थोड़ी सी ढीली हो गई थी, अभी 12 लीटर दूध तैयार होगा जी। बुखार हो गया होगा? हाँ, बुखार से आ गया था, गर्मी सी पड़ी थी जी, बुखार आ गया उसमें। बिल्कुल, गर्मी बहुत ज़्यादा थी, हमारे फार्म पे भी रोज़ कोई ना कोई भैंस को बुखार रहा। तो इसमें अभी 12 लीटर दूध है। 12 लीटर दूध है जी। और इसकी कीमत क्या रखी है? 90,000 रुपये जी। 90,000। तो दोबारा चली जाएगी 14 पे? हाँ जी, बड़े आराम से जी, 14 लीटर बड़े आराम से निकाल रहा है, 14 बड़े आराम से देगी दोबारा फिर। 14 लीटर पे चली जाएगी दोबारा। थोड़ा सा टेढ़ापन आर्डर में दिखाई दे रहा है, ये है या भाई जी? है जी, हाँ जी, टेढ़ा। कोई थन में कोई कमी ज़्यादा? तो कोई कमी पेशी थन में, ऑर्डर टेढ़ा है, दार बिल्कुल बराबर है? बिल्कुल बराबर, बिल्कुल फोकी, कोई छर्रा नहीं, कोई पर्रा नहीं। खोल ले आओ भाई आगे वाली। ये बताओ भाई जी, अभी फिलहाल जैसे कि कहाँ बेच रहे हो ज़्यादा वैसे? वैसे आजकल है ना अपने लोकल में चल रही है, यूपी, पंजाब, दिल्ली। अच्छा, गाड़ी भरने वाला सिस्टम थोड़ा कम है लॉकडाउन के कारण? लॉकडाउन के कारण जी, बिल्कुल। अभी कोरोना के टाइम लोगों को अपनी जीवन बचाना मुश्किल हो रहा था, तो भैंसों की सोचना तो बहुत दूर की बात है। ये बताओ जी। 12 लीटर दूध तैयार है जी मौके पे। हाँ हाँ। और 10-12 दिन की ब्याई होगी जी। 10-12 दिन की ब्याई, 12 लीटर दूध। हाँ, 85,000 रुपये रेट है जी। 85,000, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए, दूध बेचने वाले जो बाहर के ग्राहक हैं, कोल्हापुर वगैरह के, पूना वगैरह के, तो बहुत सारे भाई ऐसी ऐसी भैंसें ढूंढते फिरते रहते हैं। एक ही फार्म पे, एक ही छत के नीचे 35 भैंसें आप आके 2 टाइम दूध, 3 टाइम दूध निकाल के भाई के यहाँ से खरीद सकते हैं। तो भाई साहब, जैसे कि बाहर कोई पशु भेजना हो तो लेबर वगैरह की गाड़ियों की सुविधा हो जाती है अपने हाँ पास? जी, जी, गाड़ी की सुविधा भी है जी, जो भी अपनी फॉर्मेलिटी पेपर वर्क होता है वो भी है जी। और लेबर भी है, लेबर भी ऐसी है, 1-2 दिन तो वहीं उनके घर पे रह के सेट करके भी आते हैं जी। अच्छा, पशुओं को सेट करके? हाँ, ठीक है। ये वाली भाई साहब बताओ। भाई साहब कैंडी में ऐसा है, 14 लीटर मौके पे दूध तैयार है। ठीक है। हाँ, तो ये कितने की बेचनी है जी? इसके 90,000 रुपये भाई साहब। 90,000। एक सिंग ऊपर, एक सिंग नीचे, और कैंडी इसको बोला जाता है, एक सिंग जिसका नीचे की तरफ होता है। 90,000 रुपये कीमत रखी है भाई ने। 16 लीटर दूध निकाल लेगी भाई साहब। कच्ची ब्याई है? हाँ, ब्याई तो 10 दिन की जी। हाँ, पर 2 लीटर बड़े आराम से निकाल लेगी। देखी वाली में ऐसा 14 लीटर मौके पे तैयार है। ठीक है, ठीक है। तो ये देखिए, काफ़ी सारी भैंसें भाई साहब के पास खड़ी हैं। जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं, किसान डेयरी फार्म से जुड़ना चाहते हैं, साफ़ सुथरा भाई का काम, और दूध जैसा कि भाई साहब ने बताया कि 12, 13, 14, 15 लीटर दूध की भैंसें बिल्कुल आराम से इनके पास मिल जाती हैं। और फेंकने वाली बात, 18, 20, 25 किलो दूध, वो एक अलग बात होती है। जो भी भाई अगर ज़्यादा दूध की भैंस लेते हैं तो वो भी 2-3 टाइम चुवाई करके ले, लेकिन भाई के पास बिल्कुल नॉर्मल रेट की भैंसें हैं। और क्या कह रहे थे भाई? भाई साहब ये है कि 20 लीटर वाली भैंस है ना, हर एक भैंस नहीं होती जी। बिल्कुल। 20 लीटर 25 लीटर आज के टाइम में सब की है ना, गैबन 25 लीटर दे रही जी सबकी। बिल्कुल, जब ब्याने के बाद ही पता लगता है जी। बिल्कुल। 100 भैंस देखते हैं तब जाके एक भैंस 20 लीटर वाली मिलती है। एक बात और भी है भाई साहब, 25 लीटर वालियों के पीछे 2 आदमी बैठे हुए मिलेंगे। यहाँ देखिए, पशुओं को मेरे ख्याल से बैठने की भी जगह नहीं मिली। हाँ जी, हाँ जी। अपने पास तो ये इस टाइम वैसे आती हैं अच्छी भैंस, 20 लीटर वाली भी निकल के आती हैं। हाँ। इस टाइम यही है 14 लीटर 12 लीटर इस एवरेज में है सभी वैसे। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। और रेट उनका 85,000 से 1,10 के बीच। हाँ जी, हाँ जी। ठीक है। तो किसान डेयरी फार्म से जुड़ना चाहते हैं, इनके पास काफ़ी सारी भैंसें, जैसा कि मैं बता रहा था, 35 भैंसें खड़ी हैं। आप इनके यहाँ संपर्क कर सकते हैं। करनाल के मंजूरा गांव से ये वीडियो लेके आए। कैसी लगी वीडियो? पसंद आया तो लाइक करें। भाई साहब से जुड़ना चाहते हैं तो इनके कॉन्टैक्ट नंबर नीचे स्क्रीन में रेगुलर वीडियो में चल रहे हैं, आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। सभी भाई जो भी वीडियो में आखिर तक बने रहे, सबका बहुत बहुत धन्यवाद। सबको मेरी तरफ से नमस्कार।